कौन है ये स्नोरो? कहां से आता है ये स्नोरो? क्या आपको इसके बारे में पता है? स्नोरो एक ऐसा छुपा रुस्तम है जो आपके दोस्त, आपकी वाइफ या आपके हस्बैंड में ही छुपा है। क्या आप उसकी पहचान कर सकते हैं? मिस्टर स्नोरो, हु इज ही? ये बहुत ही आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस देता है, मगर रात को बड़ी अजीबोगरीबो आवाज निकालता है। तो क्या आप इसको पहचान पा रहे हैं? चलो इसके बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।